जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी खैरियत से हूं। और आज मैं आपके साथ हाज़िर हूं। 2013 मॉडल 2015 मॉडल कैमरी है। उसमें डबल सेंसर कंप्रेसर आता है, ठीक है। उसको अगर यानी कि आप लोग चेंज करते हैं उसका कंप्रेसर, तो यानी कि पिस्टन वाला कंप्रेसर लगाते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए और कैसे आप चेक करके वायर को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि जब भी आप कंप्रेसर चेंज कर देंगे, पिस्टन वाला लगाएंगे, तो फिर आपका वो कंप्रेसर वो सेंसर काम नहीं करेगा, जो कि एयर फ्लो सेंसर ऊपर आता है डबल सेंसर, तो वो नहीं लगेगा, तो आपका कंप्रेसर चालू नहीं होगा। आपको आज हम आपको उसको ऑन करके बताएंगे और क्या नाम है, जो भी उसका अल्ट्रेशन है वो भी आपको थोड़ा सा दिखाएंगे, आपको समझ आ जाएगी, ठीक है। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और ज़रूर कीजिएगा और अपने अजीज़ दोस्तों को भी बोलिएगा। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। ये कैमरी है 2014-15 मॉडल है, सही है। इसमें डबल सेंसर वाला कंप्रेसर आया और ये इसका तरीकाकार ये है, अगर मसलन सेंसर आपने नहीं चलाना तो आपने ये इस तरह करना है। ये इसकी सेंसर वाली तार है, ये जो आउटपुट सिग्नल निकालता है ना, ये वाला केम सेंसर, ये वो तार है। ये इसका कलर ये वाला है, ठीक है जी। और ये इसका ग्राउंड है, बॉडी अर्थ ग्राउंड है ये वाला। और ये इसके 5 वोल्ट है, ये इसके 5 वोल्ट है, ठीक है। ये इसका ग्राउंड है और ये इसका सिग्नल है। सिग्नल यानी ये बना के कितने वोल्ट देगा ये वो दे रहा है, ठीक है। अच्छा, अगर हमने कंप्रेसर नीचे ये डायरेक्ट चलाना है तो ये तरीकाकार है इसका। कंप्रेसर की ये वाली जो सिग्नल वाली तार है ये है, ये देखो, ये इस पर लगाऊंगा ना, इस पर, ओके। और ये वोल्ट देखिए, ये उतनी आ रहा है। ये इस पे लगानी है, सही। इस पे लगा देंगे, फिर सेंसर लगाएं ना लगाएं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कंप्रेसर आपका ये चल पड़ेगा। ये 2 सेंसर वाला कंप्रेसर है, 2 सेंसर वाला, सही है। जी दोस्तों, क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं? हाँ, तो दोस्तों आपने देखा कि ये कैसे काम करता है और कैसा इसका जो क्या अल्ट्रेशन है, ठीक है। तो अगर कोई किसी को समझ नहीं आई किसी बाइक को, तो वो हमसे कमेंट्स नीचे करके हमसे रब्ता कर सकता है, ठीक है। बहुत मेहरबानी, जज़ाकल्लाह। हमारी वीडियो को ऐसे ही लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करते रहें। आपका होस्ट अली हैदर इसी के साथ आप इजाज़त चाहता है। बहुत मेहरबानी।